Children, today we are going to start a new poem from the NCERT book for class 1st, your book Marigold, and the name of the poem is A Happy Child. Let's enjoy the poem first, let's recite together, and then we will understand this poem in Hindi also. Let's start. My house is red, a little house. A happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun. And under it I often sit when all my play is done. Let's recite one more time. My house is red, a little house. A happy child am I. I laugh and play the whole day long. I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun. And under it I often sit when all my play is done. Let's recite together. Children, let's first recite it, the poem, and then we'll see the meaning. The name of the poem is A Happy Child. What is happy? Khushi, khush hona. A happy child, yani kaisa child hai? Ek khush bacha hai jo bahut khush hai. He or she is happy. In the picture we can see there is a girl, and that girl is really happy. Let's enjoy the poem and then we will understand it in Hindi also. My house is red, a little house, a happy child am I. I laugh and play the whole day long, I hardly ever cry. I have a tree, a green, green tree, to shade me from the sun. And under it I often sit when all my play is done. So this is the poem. The child is saying, my house is red, a little house. My, yani mera. The girl is saying, my house is red. We can see in the picture, the girl's house, it is red in color. Red color ka house hai, my house is red. लाल रंग का घर है, अ लिटिल हाउस. वो अपने घर को कह रही है, माई हाउस इज़ रेड, अ लिटिल हाउस. मेरा घर एक लिटिल हाउस है, एक छोटा सा घर है मेरा. एंड माई हाउस इज़ रेड, मेरा हाउस रेड है. अ हैप्पी चाइल्ड एम आई, और मैं कैसी चाइल्ड हूँ, मैं कैसा बच्चा हूँ. एक मैं एक बहुत ही खुश चाइल्ड हूँ, मैं बहुत खुश हूँ. आई लाव एंड प्ले द होल डे लॉन्ग, I hardly ever cry. Now the girl says, I laugh, yani मैं खूब laugh करती हूँ, मैं बहुत हंसती हूँ, मैं बहुत हंसमुख हूँ. And play the whole day long, और मैं बहुत सारा play करती हूँ, बहुत खेलती हूँ, मुझे अच्छा लगता है play करना. Whole day long, पूरा पूरा दिन मैं बहुत खेलती हूँ, मस्ती करती हूँ. I hardly ever cry, hardly यानि बहुत ही कभी मुश्किल से, यानि ना के बराबर. आई हार्डली एवर क्राई, क्राई मीन्स रोना. हैप्पी, देन यू आर हैप्पी मीन्स खुश होना. जब हम खुश होते हैं, दैट फीलिंग, वी स्माइल, दैट मीन्स वी आर हैप्पी. व्हेन वी क्राई, वी मेक फेसेस, देन दैट मीन्स क्राई, रोना. आई हार्डली एवर क्राई, मैं बहुत ही कम, ना के बराबर, मैं रोने वाला बच्चा नहीं हूँ. आई लाफ एंड प्ले द होल डे लॉन्ग, मैं पूरा दिन बहुत इंजॉय करती हूँ, लाफ करती हूँ, हंसती हूँ और प्ले करती हूँ, खेलती हूँ. आई हैव अ ट्री, अ ग्रीन ग्रीन ट्री, मेरे घर के पास आई हैव अ ट्री, वहाँ पे एक ट्री है, पेड़ है. अ ग्रीन ग्रीन ट्री, चिल्ड्रन वी नो द कलर ऑफ द ट्री इज ग्रीन, द लीव्स आर ग्रीन. पेड़ों पे लीव्स होते हैं, पत्ते होते हैं ग्रीन कलर्स के. आई हैव अ ट्री, अ ग्रीन ग्रीन ट्री, मेरे घर के पास एक ट्री है और वो कैसा है, बहुत ही हरा भरा ट्री है, हरा भरा पेड़ है. टू शेड मी फ्रॉम द सन,
और वो क्या करता है, मुझे सन में शेड देता है, शेड यानी छिपाना, वो मुझे अपनी शेड में ले लेता है और जिससे मुझे सनलाइट नहीं लगती, धूप की रोशनी से मैं बच जाती हूँ। टू शेड मी फ्रॉम द सन एंड अंडर इट आई ऑफन सिट, ऑफन यानी कभी कभार, सिट मीन्स बैठना, और अंडर इट आई ऑफन सिट, अंडर इट यानी नीचे, और मैं इसी ट्री के नीचे बैठ के कभी कभी खेलती हूँ, झूला झूलती हूँ, इंजॉय करती हूँ। वी कैन सी इन द पिक्चर द गर्ल इज स्विंगिंग, यस आई अंडर इट आई ऑफन सिट, मैं इसी ट्री के नीचे बैठती हूँ। व्हेन ऑल माई प्ले इज डन, डन मीन्स कोई काम पूरा हो जाना, माई प्ले इज डन, जब भी मेरा गेम या प्ले पूरा हो जाता है, जब मैं थक जाती हूँ, व्हेन ऑल माई प्ले इज डन आई सिट अंडर द ट्री, मैं इसी ट्री के अंडर नीचे बैठती हूँ एंड रेस्ट करती हूँ। आई इंजॉय माई हाउस एंड सिटिंग अंडर दिस ट्री। सो दिस वॉज द पोएम अबाउट अ हैप्पी चाइल्ड।